आपके पास Realme Narzo 70 सीरीज का कोई सा भी फ़ोन है तो उसके अंदर सिस्टम साउंड की प्रॉब्लम कैसे फिक्स कर सकते हैं। अब सिस्टम साउंड होता है क्या, जैसे कि मान के चलो आप किसी चीज़ को टच करते हो तो टिक टिक की आवाज़ आती है, या फिर किसी को आप कॉल पे करने के लिए नंबर मिलाते हो तो इस तरह से टू टू की आवाज़ आती है, तो इसको भी आप अपने फ़ोन से कैसे बंद कर सकते हो। तो उसके लिए करना क्या है, सिंपली आप जाओगे सेटिंग पे, नीचे की साइड जाना है और यहाँ पे आपको दिख जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन, इस पर आपको टैप कर लेना है। करने के बाद वापस से नीचे की साइड जाएंगे और यहाँ पे आपको दिख जाएगा मोर साउंड का ऑप्शन, इस पर आपको टैप कर लेना है। तो फर्स्ट नंबर पे आता है आपका डायल पैड टून। अब डायल पैड टून क्या होता है कि जब भी आप किसी को नंबर मिलाते हो जो टू टू की आवाज़ आती है वो आपके फ़ोन से बंद हो जाएगी। बाकी स्क्रीन लॉक साउंड है तो इसको भी आप बंद कर लेंगे। स्क्रीन शॉट साउंड है, इसको ऑन करके रखता हूँ। बाकी डिलीटिंग साउंड है, यानी कि किसी चीज़ को आप डिलीट करते हो तो उसका साउंड आता है, तो इसको आपको इनेबल करके रखना है। फिंगरप्रिंट एनिमेशन, ये काफ़ी यूनिक साउंड होता है तो इसको आपको इनेबल करके रखना है, इससे काफ़ी मज़ा आता है सुनने में। बाकी टच साउंड है, इसको आपको बंद कर लेना है। बाकी चार्जिंग साउंड को इसको ऑन करके रखना है। चार्जिंग साउंड से क्या पता चलता है कि जब भी आप अपने फ़ोन को चार्जिंग में लगाते हो तो साउंड से पता चल जाता है कि आपका फ़ोन कनेक्टेड हो चुका है चार्जिंग से। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।